इस देश में द्रौपदी की साड़ी खींची गई, रुक्मणी की साड़ी कोई नहीं खींच सकता। धनंजय सिंह जौनपुर के हैं, किसी की माँ ने दूध नहीं पिलाया जो उसको ट्रोल कर दे। बाहुबली प्रवृत्ति के लोग इस देश में, उनको कोई टच नहीं करता। डरते हैं ना कि आज बोल देंगे, कल जहाँ उनका घर है वहाँ बैडमिंटन कोर्ट बन जाएगा कि भाई यहाँ तो वर्मा जी का घर था। नहीं नहीं, 10 साल से भैया तो हम ही देख रहे हैं बैडमिंटन कोर्ट है। ये इस देश की साइकोलॉजी है, मनोविज्ञान। इसलिए अगर आप यहाँ बदतमीज नहीं है तो आपका जीना मुश्किल हो जाए।